till the time being we have done subtraction of one basis, subtraction facts, we have done subtraction in tens and ones, and yesterday we have started that our topic subtraction with regrouping. Okay, so in regrouping we did some by using a poem, that is subtraction poem, and we are going to continue this topic. And our topic is subtraction of two digit numbers with regrouping. So we are continuing, but in a different manner. So yesterday I told you ki 110 is equal 10 ones. So just I have been draw some example here ki 110 किसके इक्वल होता है और गो ऑन. सो वी विल गो ऑन. सो आई हैव ड्रॉ अ वन स्ट्रिप फॉर यू एंड दिस इज वी विल काउंट फर्स्ट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. सो वी हैव 10 बॉक्स और यू कैन सी इट इज अ स्ट्रिप ऑफ 10 बॉक्सेस एंड दैट इज कॉल्ड 110. ओके 110. तो 110 में हमारे कितने स्ट्रिप्स हैं? 10 स्ट्रिप्स हैं. So we will write here 110 equal 10 ones. Okay, 110 किसके equal है? तो student we are talking about कि 110 is equal to 10 ones. So 110 equal to 10 ones. So now I have been draw two tens. Means अगर two strips you have, अगर आपके पास 110 and 110 है, तो it means you have two tens. So 2 tens equal 20 ones. 2 10 equal 20 ones. You can count easily कि अगर आपके पास one step है और another you have step. If you have two steps, so it means you have 2 tens and 2 tens equal 20 ones. Now we will count 3. So we have 3 tens and we have 3 steps here. 1 2 3 and each step have 10 10. So 3 tens equal 30 ones. 30 ones. You can see here ki yahan par hamare paas one strips thi, so it was 110. Two strips hain aapke paas, so 210. Three strips hain 1 2 3, so you have 3 tens or you can say 30 ones. Now move to the next. So here you can count the strips. How many strips we have? 1 2 3 4. So as we know ki one strip mein hamare 10 things hai ya 10 boxes hain, so it is 4 tens. Kitne tens hai ye hamare? These are our 4 tens. Aur 4 tens hamare kiske equal hoga? It will be equal 40 ones. So I am writing here 40 ones. Done. Next, move to next. So we have here 1 2 3 4 5. We have 5 here, so we have 5 tens here. 5 strips is there, so 5 tens is there, and 5 tens are equal 50 ones. 50 ones. So students, the things go was isi tarah baki bhi aap kar sakte ho. If you have 6, just like I'm going to show you. जरूरी नहीं है कि हमारे पास स्ट्रिप्स ही हो, वी कैन हैव एनी अदर बंडल. बंडल भी हो सकते हैं, जैसे आई हैव अ बंडल ऑफ स्टिक्स एंड इन वन बंडल वी हैव 10 स्टिक्स. 10 स्टिक्स हैं एंड आई हैव वन सो मेनी बंडल्स. सो इफ आई टेक 2, सो इट विल बी 2 टेंस और 20 वंस. इफ आई टेक 3 बंडल्स, सो इट विल बिकम 3 टेंस. 4 टेंस. If I take 5, so it will become 5 tens. And I have another one. If I take 6, so it will be 6 tens and 60 ones. इसी तरह आप और भी कर सकते हो. Now I have 7. If I mix them, it will be 7 tens and equal 70 ones. Now move to one more. So now I have 8. You can count them. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So I have 8 tens and these are equal 80 ones. As go on, hum agar iske baad 9 bhi lete hain, so it will become 9 tens and 90 ones. And if I take one more, so it will become 10 tens and it will become 100. It will become 100.
Now we will solve some sums using these strips or using these instruments. So now we will solve a sum by using these strips here. So we have a number 30 minus 10 means 30 में से हमें 10 माइनस करना है. सो फॉर माइनसिंग 10 आई हैव बीन ड्रॉ 3 10s मींस मैंने 10 10 के 3 बंडल लिए यहाँ पर. सो आई हैव 1 2 3 बंडल्स ऑफ 10 स्टिक्स. एक जो बंडल है मेरा उस बंडल में मेरी 10 स्टिक्स है. सो आई हैव टेकन 3. सो इट मींस 1 बंडल में कितने मेरे 10 है, तो 2 में कितने हो गए अगर मैंने 2 लिए. इफ आई टेक 2 इट विल बिकम 20. And if I will take 3 of them, it means I have 30. Okay, I have 30 sticks. And from these 30 sticks, I have to minus 10. Or 10 के लिए मैंने आपको क्या बताया कि मेरी एक जो बंडल है मेरे पास, मेरे एक बंडल में क्या है 10 sticks हैं. So if I want to minus 10 from 30, तो मैं क्या करूँगी? I will minus 1 बंडल, क्योंकि 1 बंडल में क्या है मेरे पास 10 स्टिक्स है. सो स्टूडेंट्स, अगर मुझे क्या नाम है, मुझे 30 में से 10 माइनस करना है, तो मैंने क्या किया, आई हैव बीन टेक 1 बंडल, क्योंकि मुझे पता है कि मेरे 1 बंडल में कितने स्टिक्स हैं. इन 1 बंडल आई हैव 10 स्टिक्स. सो मुझे क्या माइनस करना था, मुझे 10 माइनस करना था. सो आई हैव बीन कट आउट 1 बंडल. सो 10 माइनस हो गया मेरे यहाँ पर. नाउ हाउ मेनी बंडल्स आई हैव, नाउ जस्ट काउंट 1 2. आई हैव 2 बंडल्स. और 2 बंडल्स का क्या मीनिंग है, 1 बंडल में 10 है, तो अगर इफ आई टेक 2 बंडल्स तो हाउ मेनी स्टिक्स आई हैव 20. सो यू विल राइट हियर 20. सो आवर आंसर इज 20. 30 माइनस 10 इक्वल 20. नाउ वी विल डू आवर लेट्स ट्राई 5 क्वेश्चन नंबर 1 इन योर कोर्स बुक. सो जस्ट ओपन योर मैथ्स कोर्स बुक, वी विल डू द सम. ओके स्टूडेंट्स, सो लुक एट द लेट्स ट्राई 5. सो लेट्स ट्राई 5 में देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है आपका. सब्ट्रैक्ट बाय रीग्रुपिंग 1 हैज बीन डन फॉर यू. मीन्स आपको रीग्रुपिंग का यूज करके सब्ट्रैक्शन करना है, बट जो फर्स्ट एग्जांपल है इट इज डन फॉर यू, आपके लिए यहाँ पे किया हुआ है ऑलरेडी, बट फिर भी हम एक बार इसको एक्सप्लेन करेंगे. सो नंबर ए देखिए आप, नंबर ए में है आपका नंबर 31 माइनस 24. 31 में से आपको 24 माइनस करना है. और अब कैसे माइनस करना, देखिए बंडलिंग के ज़रिए उन्होंने आपको समझाया है. और मैंने आपको बताया था कि 1 10 में आपका 10 थिंग्स होती हैं, ठीक है. 1 10 मीन्स 10 वंस. तो यहाँ पर 10 10 के उन्होंने 3 बंडल्स लिए हैं, क्योंकि 31 में से माइनस करना है, तो 1 बंडल इक्वल 10. सो 1 2 3, तो 3 बंडल्स इक्वल 30. और 1 क्योंकि वंस है, तो उन्होंने 1 को लूज में लिया है यहाँ पर. सो लूज हो गया यहाँ पर. अब देखिए, क्योंकि हमें 24 माइनस करना है, ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा. अब देखो 20 अगर हम लें तो 20 के लिए तो हमारे 2 बंडल्स हो जाते हैं, लेकिन अब हमें 4 और माइनस करना है साथ में, तो हम क्या करेंगे, अपने 1 बंडल को लूज कर देंगे, हम अपने बंडल को खोल देंगे हम. तो देखिए यहाँ पर 2 बंडल्स उन्होंने रखे हैं, उसके बाद 1 बंडल को लूज किया है. तो देखिए 1 अलग से है, और उसके बाद आप काउंट कर सकते हो अलग से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. मीन्स 10 को उन्होंने क्या किया, लूज कर दिया है, ठीक है. अब ये 10 लूज करके फिर क्या किया है, क्योंकि हमें क्या माइनस करना था, हमें माइनस करना था 24, यानी कि 3 के 3 बंडल्स हमारे यहाँ पर लूज़ हो गए हैं. मीन्स 2 तो बंडल्स हैं और 1 बंडल हमारा लूज़ हो गया है. तो देखिए हमें 24 माइनस करना है, तो इट मीन्स 20 मीन्स 2 बंडल्स. तो 2 बंडल्स को कट किया यहाँ पर, उसके बाद क्योंकि 4 और माइनस करना है, तो हमारा जो लूज़ बंडल है वो हम लेंगे, और हमारे पास एक जो 1 एक्स्ट्रा वंस था वो लेंगे, एंड वी विल स्टार्ट कटिंग डाउन. सो 1 2 3 4. अब देखिए 3 लूज को वहाँ पे माइनस कर दिया है. नाउ वी विल काउंट द रिमेनिंग स्टिक्स. सो 1 2 3 4 5 6 7. सो वी हैव 7 स्टिक्स. तो यहाँ पर आंसर 7 आपका राइट डाउन किया हुआ है. तो आपने देखा कि किस तरह से उन्होंने लूज किया बंडल को, देन दे माइनस हियर. नाउ वी विल डू आर क्वेश्चन नंबर बी. सो एट नंबर बी वी हैव अ नंबर 55 माइनस 18.
मीन्स हमें 55 में से 18 माइनस करना है। तो अब आप कैसे माइनस करेंगे, देखिए 55 का मतलब है कि 5 टेंस का मतलब हमारे पास 5 बंडल्स होंगे, क्योंकि एक बंडल हमारा 110 के इक्वल है, तो हमारे पास 5 बंडल्स होंगे तो हमारे पास हो जाएगा 50, यानी कि 5 टेंस। अब नंबर क्या है हमारा 55, इट मीन्स हमें 5 लूज स्टिक्स भी चाहिए, तो यहाँ 5 स्टिक्स लूज हो गई हैं। अब हमें माइनस क्या करना है, हमें माइनस करना है 18। 18 का क्या मीनिंग है, 110 एंड 8 वंस। तो देखिए आप खाली लूज में से तो आप 8 नहीं माइनस कर सकते हो, तो अब हम क्या करेंगे, हम अपने 1 बंडल को लूज कर लेंगे, यानी कि 10 को पूरा ओपन करके वहाँ पे राइट लिख आपको दिखाया हुआ, देखिए सो हमारे पास 4 बंडल्स बचे हैं क्योंकि हमने 1 बंडल को लूज़ किया यहाँ पे, तो 1 बंडल हमारा यहाँ पर है। एंड उसके बाद हमारे पास 5 लूज थे, तो हमारे पास 5 लूज भी हैं। सो अब हम क्या करेंगे, क्योंकि हमें 18 माइनस करना है, ठीक है, तो 18 के लिए आप क्या करोगे, देखो कैसे माइनस करोगे आप 18 को, ओके बेटा। तो देखिए अब हमें क्या करना है, हमें करना है 18 माइनस, तो 18 में हमें पता है कि हमारा 110 यानी 8 होता है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पहले 1 बंडल को कट कर लेते हैं, क्योंकि हमें पता है कि 110 मतलब 1 बंडल, सो आई एम गोइंग टू कट 1 बंडल हेयर, ओके मैंने इसको कट कर दिया। अब हमें करना है 8 कट, तो हम 1 बाय 1 8 स्टिक्स को वहाँ पे कट करेंगे। सो एज वी नो हमारे पास 5 तो ऑलरेडी हैं यहाँ पे, तो ये 1 2 3 4 5 देन 6 7 एंड 8, हमने 8 स्टिक्स को कट कर दिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम पहले काउंट करेंगे कि कितने बंडल्स हमारे पास बचे हुए हैं 6 के। सो वी हैव 1 2 3 बंडल्स, ओके सो 3 बंडल्स, इफ 3 बंडल्स, और मैं यहाँ पर राइट डाउन कर रही हूँ 3 बंडल्स को, ये आई हैव राइट हियर 3। नाउ वी आर गोइंग टू काउंट लूज स्टिक्स, अब लूज को काउंट करेंगे हम, सो हाउ मेनी इज लेफ्ट देयर, 1 2 3 4 5 6 7, और लूज स्टिक्स में हमारे पास कितने स्टिक्स हैं, वी हैव 7 हेयर, सो आर आंसर इज 37। सो 55 माइनस 18 इज 37, सो दिस इज डन, यू हैव टू ऑल्सो राइट डाउन, ओके थैंक यू क्लास, बेटा यू विल कंप्लीट दिस क्वेश्चन इन योर कोर्स बुक।